हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों यहाँ पे आप 4440 का मिनी एम्पलीफायर एक और देख सकते हो। तो इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों, हमारा साउंड का प्रॉब्लम है। तो आइए मैं इसको प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं ऑन करता हूँ। देख सकते हैं इसमें जो है साउंड में बहुत ही करकराहट जो है आ रहा है। मैं आपको साउंड भी सुना कर दिखा देता हूँ यहाँ पे किस प्रकार से वॉल्यूम को घुमाने पे जो हमारा साउंड आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने इसमें प्रॉब्लम देख लिया है कि इसमें प्रॉब्लम जो है किस प्रकार से आ रहा है। तो आइए मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम इसमें आखिर कहाँ से क्रिएट होता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो पोटेंशियोमीटर यूज किया गया है वो हमारा सिंगल चैनल का यूज किया गया है और बहुत ही चीप क्वालिटी का यूज किया गया है। इसका जो प्लेट है प्लास्टिक का दिख रहा है और यहाँ पे ये डुअल आईसी है, लेकिन इसमें जो इसको मोनो कर दिया गया है। बेस टेबल में भी जो है हमारा सिंगल चैनल का ये पोर्ट लगाया गया है और यहाँ पे साउंड में भी जो हमारा जो मेन वॉल्यूम होता है उसमें भी हमारा सिंगल चैनल का यूज किया गया है। अगर हम मैं यहाँ पे डुअल चैनल का भी पोटेंशियोमीटर लगा दूँ फिर भी ये मोनो निकालेगा, क्योंकि यहाँ से जो हमारा आउटपुट जाता है यहाँ पे इनपुट होता है दोनों को मिल के, फिर इसके बाद यहाँ पे आता है। तो कोई फ़ायदा नहीं होगा डुअल चैनल वाला लगा के, तो इसमें कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आप सिंगल चैनल वाला भी पोटेंशियोमीटर लगा सकते हो और डुअल चैनल वाला भी पोटेंशियोमीटर लगा सकते हो। और जैसा कि मैंने आपको इसमें प्रॉब्लम दिखाया, तो जो आवाज़ का जो करकराहट है वो आपको जो यहाँ पे पोटेंशियोमीटर से ये क्रिएट होता है। तो आइए मैं यहाँ पे एक दूसरा पोटेंशियोमीटर आपको लगा कर दिखाता हूँ, फिर आपको ये अच्छे से काम करेगा। तो इसमें मैं लगाने के लिए यहाँ पे सिंगल चैनल का ये पोटेंशियोमीटर यूज कर रहा हूँ जो कि 100K का है। तो मैं इसी को यूज में ले लूँगा। तो यहाँ पे मैं अभी लगाने से पहले मैं इसको डायरेक्ट जो है वायर को ऐसे ही लगा कर चेक कर लेता हूँ। हो सकता है कि पोटेंशियोमीटर में ना प्रॉब्लम हो, लेकिन ज़्यादातर दोस्तों ऐसे प्रॉब्लम में जो है पोटेंशियोमीटर का ही प्रॉब्लम होता है। यहाँ पर मैंने दूसरा पोटेंशियोमीटर लगा दिया है। अब मैं यहाँ पे चेक करूँगा कि पहले जो हमारा साउंड आता था वो अभी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर मैं सप्लाई दे देता हूँ और यहाँ पे सप्लाई आ चुका है और ये एफएम हमारा यहाँ पे चालू है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो साउंड है काफ़ी अच्छा से क्लियर से कम ज़्यादा हो रहा है। मैं यहाँ पे आपको सॉन्ग चालू करके भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो प्रॉब्लम था हमारा पोटेंशियोमीटर का ही था। तो मैं यहाँ पे इसको निकाल कर नए वाले पोटेंशियोमीटर को लगा लूँगा। और बाकी यहाँ पे जो बेस टेबल है दोस्तों हमारा सिर्फ नाम का है, लेकिन इतना अच्छा ये काम करता नहीं है। तो इसमें भी अगर हल्का सा प्रॉब्लम है तो आप इसको चेंज कर सकते भी और नहीं भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप सिर्फ इसके ऑयल रख के इसको जो है आप इस प्रकार से ठीक कर सकते हो। चाहे तो यहाँ पे जो पहले वाला पोटेंशियोमीटर लगा था उसमें भी जो है आप ऑयल को रख के सही कर सकते हो। लेकिन वहाँ पे क्या है दोस्तों कि मेन हमारा पोटेंशियोमीटर है, उसमें अगर थोड़ा भी जो है उसके वाइपर पे जो है कचरा रहेगा तो आपको साउंड में थोड़ा सा फ़र्क सुनने को मिलेगा। इसलिए आप वहाँ पे जो है मेन पोटेंशियोमीटर को आप रिप्लेस ही कर दे तो काफ़ी बेटर होगा। और बाकी यहाँ बेस टेबल में जो आपको थोड़ा सा का कुछ फ़र्क लगता है तो यहाँ पे आप जो है मशीन का जो तेल होता है उसको रखकर इस प्रकार से ठीक कर सकते हो। यहाँ पे ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम होता है इसका। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों कि इसको अब निकाल के फटाफट से नए वाले को लगा दूँगा
और आपने देखा कि यहाँ पे कितना छोटा सा प्रॉब्लम था। ये इसी की वजह से बहुत लोग परेशान हो जाते हैं और बहुत लोग ऐसे सोचते हैं कि हमारा जो आईसी है वो ख़राब हो गया है, नहीं तो स्पीकर जो हमारा वो हमारा ख़राब हो गया है। लेकिन पोटेंशियोमीटर पर बहुत ही कम लोग ध्यान देते हैं। तो अगर आपके पास भी ऐसा प्रॉब्लम हो चाहे किसी भी एम्पलीफायर में, तो सबसे पहले आपको पोटेंशियोमीटर को ही चेक करना है। अगर आपके पास पोटेंशियोमीटर अवेलेबल नहीं है और ऐसा प्रॉब्लम है, तो आप जो है एक मशीन का तेल को इसके वाइपर पे रख के भी जो है आप इस प्रकार से अगर रोटेट करते हो, तो वाइपर पे जो डस्ट हमारा होता है, जो रेजिस्टेंस का जो प्लेट बना होता है, उस पर से वो साफ़ हो जाता है। उस कंडीशन में भी जो है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने इसको क्या किया कि दूसरा पोटेंशियोमीटर ही लगा दिया है। तो अभी हमारा 100% काम करने लगा, बहुत ही क्लियर साउंड दे रहा है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने घर पे जो है एक छोटा सा 4440 का मिनी एम्पलीफायर को रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।